ये चीज़ ऐसे ही चलती रही वो बस आते थे होटल में रहते थे और आ, मेरे साथ इस तरीके से गलत करते रहते थे जब मैंने इसके खिलाफ आवाज़ उठाई तो उन्होंने मेरे साथ मारपीट भी करी और बोला कि ये तो ऐसे ही रहेगा और जब मैंने उन्हें बताया कि आपने मेरे बच्चों के साथ भी गलत करने की कोशिश करी तब उन्होंने तोड़फोड़ किया मारपीट करी गाली गलौज किया और उसके बाद वो यहाँ से चले गए तब उन्होंने मुझे बोला कि अगर तूने इस बारे में आगे कुछ किया तो मैं तेरे फोटोज़ वीडियो वायरल कर दूंगा अगर नहीं है तो तुझे आना ही पड़ेगा और तू नहीं रहेगी तो तेरे बच्चों को तुझे भेजना पड़ेगा नहीं तो तुझे पैसे भी देने पड़ेंगे इस बात को जब मैंने आ, उन्होंने जब फोटोज़ वीडियो वायरल कर दिए जब हमने इसके लिए स्टैंड लिया तो उन्होंने फ़ोटोज़ वीडियो वायरल कर दिए जब ये बात मैंने पीएसआई मैम को बताया जब मैं उनके पास गई ये एफआईआर लिखवाया उसके बाद भी उनकी धमकियां आती ही रहती थी मुझे जब मैं ये मैम को बताया पी मैम को तो वो कह रहे थे कि अभी तक उनको उसको पकड़ने जाने की परमिशन दी नहीं गई है और ना ही उन्हें वो पैसे ग्रांट हुए हैं गवर्नमेंट से ताकि वो आगे कुछ कर सके तब फिर मैंने उनको पैसे दिए और उन्होंने मांगनी करी कि वो कुछ पैसे अगर होंगे तो वो जल्दी उसको पकड़ सकेंगे मैंने उनको पैसे दिए और फिर उन्होंने अपने डीसीपी जोन वन जोन थ्री पास थी डिटेल्ड इन्क्वायरी कर परंतु आक्षेपना सीरियस ने सीरियसनेस ने, सीरियस ने ध्यान राखी अपने केस आ केस न इन्वेस्टिगेशन अन्य तपास करना रमलदार ने ऑलरेडी आपी दीदू है आ अधिकारी अधिकारी संबंधित अधिकारी ने જ્યાં સુધી ઇન્કવાયરી પૂર્ણ ના થાય એમના જવાબદારી નક્કી ના થાય ત્યાં સુધી એમને પણ સંબંધિત પોલીસ સ્ટેશનમાંથી આપણા મુક્તિ આપી રહ્યા છે આજની તારીખે તેઓ રજાઓ પર છે પરંતુ આ ઘટનાને આપણે સિરિયસલી લીધી છે અને આમાં તળસ્પર્શી તવા